friends, my name is Vivan Mehra. Welcome to Vlog पे। तो guys, मैं हूँ विवान मेहरा और देखिए तो मेरे छोटे से क्यूट पैरेट। और आपको बताता मुझे कैसे मिले। मैं ऐसी बालकनी में था, ठीक है, और मैं ऐसे टहल रहा था तो मुझे ही मेरे हाथ पे गिर गए, ठीक है। तो मैंने सोचा मैं इनको किसी को नहीं दे सकता, मैं अपने वजह के और मेरे पैरेट आ गए। और इनका कॉम्बिनेशन बताता हूँ, ये मतलब थोड़ा सा येलो, ब्लैक और ग्रीन मिक्स है। और इनकी जो नोज है ना वो ब्लू कलर की है। आप प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए इन लोग के लिए भी, और प्लीज लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। बाय बाय।